सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अशफाक एक्सपेरिमेंट। आप सभी का स्वागत है इस नई वाली वीडियो में। तो आज इस वीडियो में हम रिपेयर करने वाले हैं मिनी ब्लूटूथ स्पीकर। ST प्राइम का स्पीकर है ये, जो कि मेरे पास आया था। और इसमें प्रॉब्लम ये है कि ये ऑन ऑफ नहीं हो रहा है, और इसका जो पोर्ट है, चार्जिंग पोर्ट जो है यहाँ पे, ये इसका जो अंदर चला गया है। तो आज इस वीडियो में हम सीखेंगे कि इसे कैसे रिपेयर करेंगे। सो गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करें। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। गाइस, अगर आप इसे परचेज करना चाहते हैं तो मैं इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ जाकर इसे परचेज कर सकते हैं। चलिए गाइस, वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, मैं सबसे पहले आपको ये ब्लूटूथ चेक करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं ये ऑफ है, और मैं इसे ऑन करता हूँ। यहाँ से ये ऑन हो चुका है, कोई स्पीकर नहीं है, कोई मूवमेंट नहीं, कोई चल रहा नहीं है। और यहाँ पे आपसे देख सकते हैं, यहाँ पे इसके जो पोर्ट, चार्जिंग पोर्ट है, वो अंदर चला गया है। सबसे पहले इसे हम खोल देते हैं। तो खोलेंगे हम इस साइड, यहाँ पे जो ये राउंड शेप में यहाँ पे टेप जो लगाई है, इसे आपने थोड़ा सा यहाँ साइड से उठाना है। इसे उठा लेते हैं। हम देख सकते हैं यहाँ पे स्क्रू यहाँ पे दिया हुआ। सो गाइस, आप देख सकते हैं यहाँ पे 3 स्क्रू हुई है, इन्हें हम खोल देते हैं। खुल चुके हैं स्क्रू इसके, और इसका जो ये कवर है, इसे हम ऊपर उठा लेंगे। इस कवर को यहाँ पे साइड रख देते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके जो ये अंदर जैसी पूरी IC, और यहाँ पे जो इसके अडाप्टर लगे हुए यहाँ ये है। और यहाँ आप देख सकते हैं इसका जो जैक है वो यहाँ पे है। यहाँ पे देख सकते जैक इसका, ये जैक की ही प्रॉब्लम है जिसकी वजह से चार्ज नहीं हो रहा है, और ये यहाँ पे निकल चुका है जैक ये। सो गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ये एंटीना वायर है, जो कि FM रेडियो की। और यहाँ पे ये बैटरी का प्लग है, इसे हम बाहर निकाल देते हैं। यहाँ से निकल चुका है, और इन्हें भी हम निकाल देंगे। स्पीकर की वायर है, यहाँ निकल चुकी है। यहाँ पे देख सकते हैं जो कि ये वाली वायर जो सेंटर में ये पॉजिटिव है, और ये ग्राउंड में, ये भी ग्राउंड में, और ये भी ग्राउंड में आ गई। तो ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव, बाकी सारी ग्राउंड में। ग्राउंड वायरिंग है ये, यहाँ से ये भी ग्राउंड है, ये पॉजिटिव, ये सेंटर वाली जो है। तो हम इसे सोल्डिंग निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने जैक जो लगा दिया है, वो पुराना वाला जैक खराब हो चुका था। ये चार्जिंग पिन हम लगा देते हैं इसमें। आप देख सकते हैं इसकी लाइट जो ग्लो कर रही है। अब इसके जो कनेक्शन है वो कर लेंगे, कनेक्शन कर लेते हैं इसके, जो यहाँ से कर लेंगे। स्पीकर की वायरिंग है इस सर्किट पे। अपने स्पीकर आप देख सकते हैं यहाँ पे स्पीकर 1- और SP प्लस यहाँ पे लगी, और यहाँ पे एंटीना की जो कि FM है, तो इनको लगा देते हैं हम। यहाँ पे वायर चुकी है, यहाँ पे -, इसे हमें कुछ इस तरह से यहाँ पे लगा देंगे। हमें लग चुकी है जिसका बैटरी कनेक्शन वो इसे यहाँ पे लगा देंगे। इसमें यहाँ से निकालें, ये लग चुकी है इसमें। अब इसे हम चार्जिंग मोड पर डालते हैं, चेक करते हैं चलता है कि नहीं। लग चुकी है, 10 मिनट वेट कर लेते हैं हम। A few moments later. यहाँ पे आप खास ध्यान रखें कि जो ये वायरिंग है यहाँ पे, इसका भी कनेक्शन इसमें होता है, जो कि जैक के थ्रू से पास होकर स्लाइड तक जाता है। तो यहाँ पे आपने यहाँ पे जो सोल्डिंग करनी है, यहाँ पे ना बोलें। अगर ये नहीं हुआ तो ये बिल्कुल सर्किट काम नहीं करता है, तो इसका भी खास ध्यान रखें। अब इसे हम पैक कर लेते हैं जैसे था ये। Music World। अगर आप सभी के वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट बताएं कि आपको वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए। थैंक यू।